तुम्हारे अदृश्य पांव चूमता रहा, तुम्हें प्रेम करता रहा। उसे दिखा अंतरिक्ष में तैरती गंगा शिव की जगहों से बहती आ रही है पृथ्वी पर और भर रही है उसका गर्भ। सुबह जगा वो तो हामिला था, तुम उसके गर्भ में थी। तकलीफ दूध से उफनती छातियां सजी हुई सूजी हुई, सूरज के आकार सा उभरा हुआ पेट गर्म पटने को तैयार, एक नाग लिपटा हुआ पूरी देह पर, पल पल सूखते होठों पर फिरती गीली जीभ, पिघलती सांस बदन के भीतर रगड़ खाती गुजरती है, एक चीख निकलती है इतनी नग्न जैसे ईश्वर जन्म था। अनुपुंज उसने नहीं देखा था कभी किसी औरत को नगर सिवाय अपनी माँ के, नहाती हुई माँ की पीठ देखी थी उसकी छातियां। बरसों बाद उसे प्रेम हुआ कई संबंधों के बाद, उसने देखी पहली नग्न अर्धनग्न औरत, उसने छुआ नहीं उसे, बस निहारता रहा आंखें मूंदे माँ की पीठ पर साबुन मलता रहा। मंगलाचरण लम्हा लम्हा गहराती सांस पर चलते पहुंचे थे हम एक दूसरे तक, देह और मन से उतार दिया था सब पहले मिलन पर, अंगूठी झुमके हार सारे वस्त्र सारे आभूषण और सारा दुख। तुम्हारे पेट पर कान लगा तब मैंने पहली बार सुना शून्य अनहद नार, तुम्हारे पेट में जागते असंख्य अजन्मे बच्चों की किरकारियां हैं। सुहागन बीती सारी शाम सारी रात आंधी चलती, धरती भूरे हरे पत्तों टूटी टहनियों अमरदास और नीम के फूलों से दबालब है, अस्त व्यस्त बिखरी हुई जैसे प्रेम करने के बाद सेज होती है। इतनी बेअदब इतनी निर्लज्ज इतनी सुंदर कि बुहारे जाने पर असुंदर हो जाए। डर राजधानी के बाहर जंगल से आवाज आती है बुद्धम शरणम गच्छामि, और राजा डरता हुआ अपने बच्चों को महल में छुपा देता है। रतिशन नग्न पीठ रगड़ रही है अंतरों पत्थरों भरी जमीन पर, आंखें बंद हैं कांप रही है सारी देह, टांगे तनी हैं जैसे कमान की डोरी, बाहें जैसे मधुमालती के फूल, बाढ़ नदी की सच्चे सुखद अवस्था है। औषधि जो गांठ नहीं खुल सकी दांतों और पहले नाखूनों से, उखल सकती है नरम होठों से। होश एक निश्चित घटना नहीं सतत प्रक्रिया है, जागने का सबसे आसान और सबसे मुश्किल नुस्खा प्रेम है, चोट महाप्रसाद है।